اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. سامعین کرام، بزرگو، اسلامی بھائیوں، ہر قسم کی تعریف و توصیف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، لائق اور سوار ہے اس خالق کائنات کے لیے جو ہمارا اور آپ کا ہی نہیں بلکہ ساری کائنات کا تن تنہا خالق و مالک اور عالم. بعدہ انگنت اور بے شمار درود و سلام نادل ہوں اللہ رب العالمین کے ان برگزیدہ بندوں اور ہستیوں پر جنہیں ساری کائنات انبیاء اور رسل کے نام سے یاد کرتی ہے، بالخصوص آخری نبی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جنہیں اللہ رب العزت نے ساری کائنات کے لیے بشیر و نذیر بنا کر بھیجا. اللہم صلی علی محمد مبارک وسلم علیہ. گرامی قدر حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد اللہ رب العالمین کی آخری کتاب قرآن مجید سے دو مختلف مقامات سے میں نے آپ کے سامنے آیتیں تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے، اور احادیث کے ذخیرے سے وہ حدیث پاک جسے امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی شرح میں نقل کیا میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. جمعہ کے اس مختصر سے وقت میں اگر کسی موضوع کو، کسی ٹاپک کو، اس کے جملہ مقتضیات کے ساتھ اگر بیان کرنا چاہے خطیب، ناممکن ہے، لیکن کوشش انشاءاللہ اس بات کی جائے گی اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کہ جو بھی باتیں آپ کے سامنے عرض کی جا رہی ہیں قرآن و سنت کی روشنی میں، موضوع ہے عصر حاضر میں سیرت طیبہ کی معنویت یا عرفانیت. چونکہ آج کے اس خطبہ جمعہ کے لیے کوئی اور موضوع منتخب تھا مسجد کے آداب اور احکامات کے تعلق سے، انشاءاللہ اگلے جمعہ میں آپ کے سامنے اس کی تکمیل کی جائے گی، لیکن آج کا جو موضوع ہے وقت کا ایک انتہائی حساس موضوع ہے. حساس بہی مانا کر آج عالم اسلام کے جو حالات ہیں، نیوز، اخبارات، پیپر کے ذریعہ پڑھتے، لکھتے، سنتے ہیں، اور ہر آدمی اس بات سے واقف ہے کہ آج کہیں کے بھی حالات اچھے نہیں ہیں. تو کیا اللہ رب العالمین نے جس شریعت کو قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے نازل کیا اور اس شریعت کو صحیح طور پر نافذ کرنے کے لیے اپنے بندوں کی بیچ میں جس ذات کو اللہ تعالی نے منتخب کیا، یعنی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، تو کیا یہ شریعت محمدی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ ہی تک تھی یا ابدی ہے اور قیامت کی صبح تک جو ہے ہماری رہنمائی کرنے والی ہے؟ ایک اہم مسئلہ ہے، اور ہمیں جاننے کی ضرورت ہے، اس شریعت کو پڑھنے کی ضرورت ہے کہ جس شریعت کو ہم نے قبول کیا ہے آیا اس کے اندر یہ صلاحیت ہے یا نہیں ہے کہ ہمارے جو جملہ مسائل ہیں زندگی کے، معاش کے، معیشت کے، معاشرت کے،
ان تمام کے تعلق سے یہ شریعت ہماری مکمل طریقے سے رہنمائی کرتی ہے یا نہیں کرتی ہے. ہم تمام کے علم میں یہ چیز ہونی چاہیے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے دین، اپنی شریعت، اپنے قانون کو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں مکمل کر دیا. اور جب دین مکمل ہوا، شریعت مکمل ہوئی، تو وہ اس بات کی متقاضی تھی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ بھی مکمل ہو. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے الیوم اکملت لکم دینکم والی آیت نازل کر کے اپنے دین کی تکمیل کا اعلان کر دیا کہ اب دین مکمل ہو چکا ہے، شریعت مکمل ہو چکی ہے. اب قیامت تک کوئی نئی شریعت نہیں آئے گی، کوئی نیا پیغمبر نہیں آئے گا. اور اس قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ نے نازل کر دیا اور کہا یہ تمہارے لیے ہادی اور رہبر کی حیثیت سے قیامت تک کام کرتی ہے. ہم تمام کے علم میں یہ چیز ہونی چاہیے کہ سیرت طیبہ یا سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ صرف اور صرف ایک علمی مشغلہ ہی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ دین ہے، شریعت ہے، اس کے بغیر نہ تو ہم دین کو سمجھ سکتے ہیں اور نہ ہی اس کے احکامات پر عمل کر سکتے ہیں. اور جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کی حفاظت کی ذمہ داری لی، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے احادیث صحیحہ کی بھی حفاظت کی ذمہ داری لی. یہ دونوں منظم نسما ہیں اور دونوں رہتی دنیا تک کی انسانیت کے لیے ہدایت کا سرچشمہ ہے. اور اللہ اس کے رسول سے محبت کرنا یہ ایمان اور عقیدے کا ایک اہم جز ہے. ایک مسلمان کو چاہیے کہ اللہ اس کے رسول کی محبت میں اپنی تمام تر چیزوں کی قربانی دینے کے لیے ہمہ وقت تیار رہے. اور یہ محبت بغیر سیرت طیبہ کو سامنے رکھے ہوئے ہم حاصل نہیں کر سکتے. جیسا کہ اللہ نے فرمایا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اور اللہ نے فرمایا کہ اہل ایمان اللہ کی محبت میں بہت زیادہ سخت ہوتے ہیں. والذین آمنوا اشد حبا للہ، اہل ایمان اللہ تعالیٰ کی محبت میں بہت زیادہ سخت ہوتے ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یؤمن احدکم حتی یکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں کا کوئی بھی اس وقت تک کامل ایمان نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اور اس کے تمام عیسا وقاری والدین اور بچوں سے زیادہ پیارا اور محبوب نہ ہو جاؤں. یہ سیرت طیبہ کی اتنی اہمیت، اتنی بڑی فضیلت ہے، وہ ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن جاننے کے باوجود اگر ہم اس سے انحراف کرتے ہیں، اپنے منہ کو موڑتے ہیں، تو ایسی شکل میں اللہ تعالی نے سورہ نساء میں بہت سخت تحدید والی آیت نازل فرمائی. اللہ نے کیا فرمایا کہ وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِيهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، کہ جو بھی انسان حق کے واضح ہو جانے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے گا، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومنین کا راستہ چھوڑ کر کے کوئی اور راستہ اپنانے کی کوشش کرے گا، اللہ نے فرمایا نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى، وہ انسان جس راستے پر جانا چاہتا ہے میں اسی راستے پر اس کو لگا دیتا ہوں، وَنُصْلِيهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، اور مرنے کے بعد جب میرے پاس آئے گا تو سیدھا میں اس کو جہنم کے اندر داخل کروں گا جو رہائش کے اعتبار سے بہت بری جگہ ہے. قرآن کو ہم ترجمے کے ساتھ پڑھیں، اس کے معنی اور مطالب کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ ہمارے لیے دستور اور آئین کی کتاب ہے. ہم زندگی کیسے کامیاب سے کامیاب تر بنا سکتے ہیں، سارے خزانے
اور سارے اصول سارے ضابطے اللہ تعالیٰ نے اپنے اس کلام کے اندر رکھ دیا ہے. دنیاوی اعتبار سے ہم کاروبار کرتے ہیں، ایک دوسرے سے مشورہ طلب کرتے ہیں کہ میرا کاروبار کس طریقے سے ترقی کی طرف جا سکتا ہے، کوئی اصول بتائیے، کوئی ضابطہ بتائیے. لیکن دینی اور دنیاوی اعتبار سے ہم کامیاب سے کامیاب زندگی، خوشگوار زندگی کیسے بنا سکتے ہیں، گزار سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان سارے ضابطوں کو اس قرآن کے اندر رکھ دیا ہے، اور اس کی عملی شکل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 23 سالہ دور نبوت والی زندگی کے اندر اس کو جو ہے عملی شکل میں امت کے سامنے کر کے پیش کر دیا ہے. آج صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ایک طرف پڑھتے جائیں اور اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگتے جائیں، اور اپنی زندگی کے اندر وہ سارے اعمال ہم نافذ کرنے کی کوشش کریں جن کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے، اور ان تمام کاموں سے اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کریں جس سے اللہ تعالیٰ نے ہم کو رکاوٹ بنا کیا ہے. میرے دوست بزرگ اسلامی بھائیو، آپ علیہ السلام والسلام کی سیرت طیبہ ساری انسانیت کے لیے مشاغرہ ہے، ساری انسانیت کے لیے. اور آپ دیکھیں، مطالعہ کریں تاریخ کا، تو جن لوگوں نے بھی جس بھی گوشے کے اندر اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنایا وہ کامیاب ہوئے، وہ کوئی بھی ہو. لیکن ایک مسلمان جو اس بات کا مکلف ہے، جس نے کلمہ پڑھا ہے اور اس کے باوجود سمجھتا بھی ہے، اور سمجھنے کے بعد اگر وہ اپنی زندگی میں نہ برتے اور پھر یہ گلہ اور شکوا کہ اللہ نے ہم کو ذلیل کر دیا، اللہ نے ہم کو رسوا کر دیا، اللہ نے ہم کو غیروں کے حوالے کر دیا، یہ کوئی معنی دیتا ہے؟ اللہ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. پڑھیے آپ اس آیت کریمہ کو، سورہ احزاب کی آیت ہے، کہ تمہارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک بہترین نمونہ ہے. اب وہ ہماری زندگی کا کوئی بھی شعبہ ہو، نماز کا ہو، روزے کا ہو، حج کا ہو، زکات کا ہو، لین دین کا ہو، طرز تکلم کا ہو، ایک دوسرے سے معاملات کرنے کا مسئلہ ہو، سارے مسائل کا حل جو ہے شریعت نے سیرت طیبہ کے اندر دیا ہے. اللہ نے کہہ دیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، آپ کی پوری زندگی تمہارے لیے آئیڈیل ہے، نمونہ ہے. لیکن بنائے گا کون؟ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، جو اللہ پر یوم آخرت کے اوپر ایمان رکھتا ہے اور کثرت سے اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، وہی آپ کی زندگی کو نمونہ بنائے گا. لیکن جاننے کی ضرورت یہ ہے کہ ہم یہ ساری چیزیں جانتے ہیں، ہمارے علم کے اندر ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی جو آپ حق کے طرفدار اور عدل و انصاف کے علم بردار بن کر کے اس دنیا کے اندر آئے، اور ایک بہترین صاف ستھری شریعت لے کر کے اس دنیا کے اندر آئے، اور آپ نے اپنی شروع زندگی ہی سے آپ اس بات کے داعی رہے، اس بات کی دعوت میں لگے رہے. آپ تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو ایک واقعہ آپ کو ملے گا مکی زندگی کے اندر خلیفہ الفضول کا. آپ اس امن کمیٹی کے ایک ممبر تھے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو شریعت دی وہ پوری شریعت امن و امان کے اوپر جو ہے کھڑی تھی. اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری انسانیت کے لیے جو عالمی منشور آپ نے جاری کیا، آپ اس عالمی منشور کو جب آپ پڑھیں گے جو حجۃ الوداع کے موقع پر عرفات کے میدان میں آپ نے کہا تھا، اتنا بہترین ضابطہ اور اصول، انسانیت کا احترام کس طریقے سے آپ نے اپنی امت کو سکھلایا اور بتلایا، جان مال عزت و آبرو حرام ہے ایک دوسرے کے اوپر، ہم غیروں کا کب تک رونا روئیں گے، کب تک ان کے گلے شکوے ہماری زبانوں کے اوپر رہیں گے؟ آج ذرا ہم اپنی زندگی کے اوپر بھی تو غور کریں کہ آخر یہ سارے احکامات بالعموم پوری انسانیت کے لیے، بالخصوص اہل ایمان کے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل کیا ہے، لیکن جانتے بوجھتے ہوئے ہم کیا کر رہے ہیں آج؟
गुरु इस्लामी भाइयों, मेरे मौजू का जो टॉपिक जो थी सीरत तैयबा, असर हाजिर में सीरत तैयबा की मानवीयत, ये सीरत तैयबा थी। असर हाजिर के जो हालात हैं बड़े दिगर, ये ताबूती ताबतें, इनके इल्म के अंदर ये चीज मौजूद है कि एक मुसलमान सारी चीजों को बर्दाश्त कर सकता है, सारी तकलीफों को झेल सकता है, लेकिन वो अमली जिंदगी में कैसा भी है उससे बहस नहीं है, लेकिन जब उसके सामने उसके नबी मोहतरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से अगर कोई मसला आ जाएगा तो बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं होगा। बड़ा अहम मसला है। इसलिए इन्होंने क्या किया कि मुसलमानों को मुतशद्दिद बनाया जाए, उनके सामने ऐसे मसाइल लाए जाए जिससे ये अपने घरों से निकल करके रोड के ऊपर आ जाए और पूरी दुनिया के अंदर ये बावर कराया जाए कि देखो मुसलमान ऐसे होते हैं, कभी इस्लाम के ताल्लुक से, कभी मुसलमानों के ताल्लुक से, कभी पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से। ये रकीक हमले इनके जारी और सारी, और ये कोई नई चीज नहीं है। आज अगर हम ये सोचें कि ये नई चीज है, नई चीज नहीं है, जब से इस्लाम चला रहा है, जब से ये चीज भी चली है, साथ में चीज चल रही है और चलती रहेगी। लेकिन ऐसे हालात में आप अलैहिस्सलाम की सीरत तैयबा हमारी क्या रहनुमाई करती है, आपको मालूम होना चाहिए कि अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौका पर मौका, कभी नमाज को अव्वल वक्त पढ़ने को जो है अफजल अमल करार दिया, कभी वालदैन की खिदमत के ताल्लुक से, कभी जो है जिहाद के ताल्लुक से, जैसी जरूरत पेश आई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चीज को वादे किया उम्मत के सामने। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि अगर नमाज की अहमियत है तो वालदैन की खिदमत या इस तरीके से जिहाद की फर्दियत जो है खत्म हो जाती है। नहीं, ये तमाम की जो है अहमियत मुसलमा है अपनी जगह पर। तो इसी तरीके से सीरत तैयबा हर वक्त हर आम जो है एक मुसलम हकीकत रखती है, लेकिन कभी कभी उसकी जो है हकीकत और मानवीयत बढ़ जाती है, उसके अंदर जो है इजाफा हो जाता है हालात की मुनासिबत से। तो ऐसे हालात में हमें यह देखना है कि इस्लाम ने अहले इस्लाम को इस शक्ल में ऐसे हालात में क्या रहनुमाई की है। क्या यह मामला अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में नहीं हुआ? क्या ऐसे हालात आपके सामने नहीं आए? यकीनन आए। लेकिन काश कि अगर हमने सूरह हिज्र की आयत पढ़ी होती तो आज ऐसे मामला हमारे सामने न आते या ऐसे कामों के करने की तरफ हम अपने कदम को ना बढ़ाते। अल्लाह ने क्या फरमाया, फस्ता बिमा तुमर व अरिज अनिल मुशरिकीन इन्ना कफ़ैनाकल मुस्तहज़ईन। ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो आपको हुक्म दिया गया उसको बयान करें, उसको आप बयान करें और आप मुशरिकीन से किनारा कश हो जाए। फिर इन्ना कफ़ैनाकल मुस्तहज़ईन, अल्लाह ने फरमाया ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपसे इस्तेहजा, आपसे मजाक करने वालों के लिए हम काफी हैं। अल्लाह ताला ने आपकी जिम्मेदारी ली है, जिस तरीके से भी आपके तरफ बातें आएंगी, हमला होगा, अल्लाह ताला उसके लिए काफी। अल्लाह ने यह जिम्मेदारी खुद अपने हवाले ली है। अगर आपको इसे देखना है आप देख लीजिए, मुताला कीजिए। आप जब अल्लाह ताला ने आपको नबी बनाया तो ये सफा पर आप खड़े हुए और आपने आवाज लगाई या सबाहा की और उनके लोग इकट्ठा हुए, और जब सब इकट्ठा हो गए तो आपने कहा मेरी कौम के लोगों, ये बताओ कि अगर मैं तुमसे ये कहूं कि इस पहाड़ के पीछे एक बहुत बड़ा लश्कर जज्जार छुपा हुआ है जो अनकरीब तुम्हारे ऊपर हमला आवर होने वाला है, क्या तुम मेरी बात मानोगे? पूरी कौम ने एक जबान करके कहा हां, मां जरब नाली का इल्ला सिर्फ, हमने जब भी आपको तजर्बा किया आपको हमने सच्चा ही पाया। फिर
फिर आपने उसके बाद कहा मेरी कौम के लोगों एक दावत लेकर के आए, फिक्र लेकर के मैं तुम्हारे सामने आया हूं। वो दावत क्या है? कुल ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू व तमलिक अल अरब वल अजम। ए मेरी कौम के लोगों, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लो, कामयाब हो जाओगे और अरब ही नहीं अजम के भी मालिक बन जाओगे। किसी को आपने नऊज बिल्ला गाली नहीं दिया, किसी की तानदशनी आपने नहीं की, किसी की दिलादारी आपने नहीं किया इन जुमलों के अंदर। लेकिन उस मजमे से एक शख्स खड़ा होता है जो कोई गैर नहीं होता है, वो आपका सगा चचा अबू लहब होता है और कहता है तब लका लिहाजा जमा था ना वसल्लम हिलाक हो जाए, तेरा सत्यानाश हो, क्या तूने हमको इसीलिए जमा किया था, इकट्ठा किया था, आज पूरा दिन खराब हो गया। कितनी बड़ी बात कही। लेकिन आप देखें कि अल्लाह ताला ने अपने नबी मोहतरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा कैसे किया। सूरह लहब को आप पढ़ें, पूरी सूरह अल्लाह ताला ने इसके ताल्लुक से नाजिल फरमा दी कि तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अग्ना अन्हु मालुहु व मा कसब। इसकी हलाकत के ताल्लुक से अल्लाह ने आयत नाजिल की और इसके माल और इसकी औलाद इससे काम नहीं आई, बचा नहीं सकी अल्लाह ताला के द्वारा। एक जुमला कहा था और उस जुमले की के पादाश में अल्लाह ने कैसी सजा दी। एक आदसा नाम की बीमारी के अंदर ये मुलविस हुआ और हलाक हुआ, मर गया, इसकी औलाद भी इसको दफन करने के लिए तैयार नहीं हुई। दूसरों बात छोड़, इसकी और खुद की औलाद भी इसको दफन करने के लिए तैयार नहीं हुई। जब उसके बदन से ताफन टूटी, शहर वालों को तकलीफ हुई, शहर वालों ने कहा भाई तुम लोग क्या कर रहे हो, इसकी औलाद ने चंद जो है हफ्शियों को चंद पैसों पर मुतायन किया और कहा भाई जो है इसका जो है इंतजाम कर दो। वो जाके खड्डा खोदा और किसी लकड़ी के सहारे जो है उसकी लाश को ढकेल करके उसके अंदर डाल दिया और ऊपर से पटक। तो ये अंजाम अल्लाह ताला ने उस इंसान का किया जिसने नबी मोहतरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में घुसा। हम कुछ नहीं कर सकते, अल्लाह ताला ने ऐसे हालात में नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को जो सबक और दर्स दिया है उस दर्स को हमें अपनाने की जरूरत है। कुरान को पढ़े, हमने कहा शुरू में पढ़ा मैंने अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फी, ये किताब हमारे हाथों में, इसमें कोई शक नहीं है। अगर कोई शक के अंदर है उसको ईमान से खारिज है। तो इसी किताब के अंदर अल्लाह ताला ने इन सारे हकायक को जिक्र किया है, सारी बातों को अल्लाह ने बयान किया है और शुरू में अल्लाह ताला ने तस्दीक करवा दी ला रैब फी, इसमें कोई शक नहीं। क्या फरमाया अल्लाह ने, लतुब्लउन्न फी अमवालिकुम व अनफुसिकुम व लतस्मउन्न मिन अल्लज़ीन उतुल किताब मिन क़ब्लिकुम ومن الذين اشركوا اذن كثيرا। तुम जरूर भी जरूर अपनी जान अपने माल के बारे में आजमाए जाओगे और तुम जरूर भी जरूर ये अहले किताब जो तुमसे पहले गुजर चुके जिन्हें किताबें नहीं, इनके जरिया इनकी तरफ से ومن الذين اشركوا और जो मुशरिक हैं इनकी तरफ से बहुत सारी दुख देने वाली तकलीफ देने वाली बातें तुम सुनोगे। जालिकल किताब ला रैब फी, इसी किताब में अल्लाह ने इस चीज को वादे किया है। अज़न कलीला नहीं कहा, अज़न कसीरा, बहुत ज्यादा दुख देने वाली बातें तुम सुनोगे। अहले किताब को क्यों दोष देते हैं? अरे उनके साथ में अल्लाह ताला ने मुशरिकीन का भी तज़किरा किया है। मुशरिक हमारा भाई है, हमारे शाना बशाना चल रहा है, उसके ताल्लुक से भी अल्लाह ने वादे किया कि इसकी तरफ से भी तुम, आज कैसी बातें सुनने को मिल रही मालूम। अल्लाह, एक मुसलमान है, मौहिद है, तौहीद परस्त है, किसी के जनाजे में शरीक होता है, अपने किसी करीबी रिश्तेदार के जनाजे में शरीक होता है, एक या दो किरात का सवाब हासिल करने के लिए शरीक हो रहा है, लेकिन एक शैतान नुमा मौलवी क्या कहता है, जब तक इस मजलिस में कोई गैर मुकल्लिद रहेगा
जनाजा नहीं पढ़ाऊंगा, इस मैयत की बख्शाइश नहीं होगी। वो आदमी इतना परेशान हुआ, एक मरतबा नहीं, दो मरतबा, तीन मरतबा ऐलान किया। वो आदमी समझ गया कि जब तक मैं निकलूंगा नहीं, सबसे अलग नहीं हुआ, ये जनाजा शुरू नहीं करेंगे, बेचारा अलग खड़ा हो जाता है। बताओ उस आदमी का, वो अजीज था, उसका करीबी रिश्तेदार था, उसके दिल पे क्या गुजरी होगी कि सारे लोग जनाजा पढ़ रहे हैं, मैं साइड में खड़ा देख रहा हूं। वमिन अल्लज़ीन अशरकु ये मुश्रिकीन, ऐसी ऐसी तकलीफ दे बातें हम यहूद और नसारा को कहते हैं, लेकिन ये हमारा भाई इस तरीके की हरकतें कर रहा है, कलमा पढ़ा है नबी मोहतरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और उन्हीं नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में से कि जो जनाजे में शरीक होता है, कफन दफन के साथ शरीक होता है, उसको दो किराज सवाब मिलेगा, ये दो किराज सवाब हासिल करने के लिए शरीक हो रहा है, लेकिन लोग उसको रोक रहे। क्या हमारे शिकवे हैं, क्या हमारी मुसलमानी है, क्या हमारी ईमानी है? बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, मुसीबतिन फबिमा कसबत अईदीकुम वयअफू अन कसीर। ये जो भी परेशानियां मुसीबत आ रही हैं, ये हमारे करतूत के नताइज हैं और कोई दूसरा मसला नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, आमालुकुम मालुकुम, जैसे तुम्हारे आमाल होंगे उसी तरीके से तुम्हारे ऊपर जो है जालिम जाबिर हुक्मरान तुम्हारे ऊपर मुसल्लत कर दिया जाएगा। एक निशान में मिसाखी की अल्लाह ताला ने एक उधर के साथ कैसा मामला किया, पढ़िए जाकर के अपने घरों के अंदर कुरान, ऐसा बयान होगा उसकी तस्वीर आप पढ़िए। इसी का लड़का अबू जहल का उतैबा, बड़ी बदतमीजी किया इसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में, चेहरे पर थूकना चाहा, लेकिन अल्लाह ताला ने महफूज रखा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने रहमतुल आलमीन बना करके भेजा, सारी कायनात के लिए रहमत बना के भेजा। लेकिन आप अंदाजा लगाएं आपकी रहमत का कि कितनी बड़ी तकलीफ आपको पहुंची होगी जब आप मुबारक से बदुआया कलिमात निकले होंगे, अल्लाहुम्मा सल्लित अलैहि कलमन मिन कलामी, के अल्लाह को अपने कुत्तों में से किसी कुत्ते को इसके ऊपर मुसल्लत कर दे। ये कलिमात आपकी जबान से निकले, ये कुरैश के साथ में किसी तजारती काफिले के साथ शाम पहुंचा हुआ था किसी जगह, फिर इन लोगों ने पड़ाव डाला, काफिले वाले सो गए, इसने देखा कि शेर सामने से आ रहा है, इसको फौरन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ याद आई कि आप मक्के के अंदर हैं, आपकी बद्दुआ यहां काम कर रही है। घबरा गया, सारे काफिले वालों को उठाया इसने, उठाने के बाद कहा कि देखो मेरी जान को खतरा है, ये शेर आ रहा है। लोगों ने कहा ठीक है कोई बात नहीं, इसको बीच में सुलाया और सारे लोग काफिले वाले किनारे किनारे उसकी निगरानी के लिए सो गए। लेकिन कोई मामूली बात नहीं थी, ये मामूली बात नहीं थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा किसी गजवे से वापस आ रहे थे और एक पड़ाव डाला और हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहा कि निगरानी करना, हम लोग सो रहे हैं। इत्तेफाक से हजरत बिलाल भी सो गए। जब सूरज निकला उसकी तमादत चेहरों पर पड़ी, बेदार हुए, कहा बिलाल क्या बात है? कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस जात ने आपको सुना दिया उसी जात ने हमको भी सुना दिया। अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चलो यहां से कुछ करो, ये शैतानों की बस्ती वाली है, फिर आगे जाकर के आप लोग नमाज पढ़ो। अल्लाह का मामला था, लोगों ने बीच में सुलाया, सब सो गए, सबको अल्लाह ने सुना दिया। फिर वो शेर आता है, लोगों को फलाते हुए जाकर के उसको पकड़ता है और उसको मौत के घाट उतार देता है। अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदवा दी, तो अल्लाह ने कहा इन्ना कफ़ैनाकल मुस्तहज़ीन, हम अपने नबी की शान में गुस्ताखी करने वालों के लिए काफी हैं। मुसलमानों जरूरत इस बात की है, हमें क्या हुक्म मिला है, वह इन तस्वीरों व तत्तकू, अगर तुमने सब्र का मुजाहरा किया, तक्वा अल्लाह का तक्वा अख्तियार किया, फ़इन्न ज़ालिका मिन अज़्मिल उमूर, अल्लाह ने कहा यह कोई मामूली बात नहीं है, कोई मामूली बात नहीं है ऐसे हालात में सब्र और तक्वा अख्तियार करना। और एक जगह अल्लाह ताला ने बेशुमार मकामात पर कुरान करीम के अंदर अल्लाह ताला ने खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करते हुए कहा वस्बिर अला मा यकूलून, ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सब्र करें, जो कुछ ये करें आप उस पर सब्र का मुजाहरा करें। फसब्बिह बिहम्द रब्बिका वकुन मिनस साजिदीन, अल्लाह ने कहा सूरह हिज्र की आयत के अंदर, देखिए वक़द नअलम, हम जानते हैं कि इनकी बातों से आप
को कितनी अजियत और तकलीफ पहुंच रही है महसूस कर। अल्लाह ने कहा हम जान रहे हैं वलकद नालम अन्नका यज़ीक सदरुका, लेकिन आप क्या करें, आप सब्र करें, अल्लाह की तस्वीर बयान करें, हुक्म मिन साजिदीन और सदा करने वालों में से। ये काम आज हमको करना है कि ऐसे हालात में अपने ताल्लुक को अल्लाह ताला से मजीद उस्तवार करना है, अल्लाह ताला से राबता कायम करना है। अल्लाह ताला काफी है इनके लिए। इमाम बुखारी इमाम मुस्लिम ने बड़ी तफसील के साथ एक वाक्य नकल किया एक नसरानी का, मैं बता दूं आपको इख्तिसार के साथ क्योंकि वक्त पूरा हो चुका है। एक नसरानी इस्लाम कबूल करता है, अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत मुबारक में हाजिर होता है, सूरह बकरा आल इमरान को सीखता है और कातबीन वही में से होता है, किताबत करता था, फिर कुछ दिनों के बाद मुर्तद हो गया, इस्लाम से मुनहरिफ हो गया, ईसाई हो गया। अपनी कौम के पास गया, उसने कहा कि नऊज बिल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ नहीं मालूम, जो मैं लिख पढ़ करके देता था वही वो काम करते थे। क्या हुआ उसका अंजाम, इंतकाल होता है, उसकी कौम के लोग जो है उसको दफन कर देते हैं। दूसरे दिन देखते हैं कि जमीन उसकी लाश को बाहर कर देती है। कौम वालों ने कहा कि हो ना हो ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों ने ऐसा किया। दूसरे दिन कब्र को और गहरी खोद देते हैं ताकि ये लोग निकाल ना सकें। दूसरे दिन फिर देखते हैं लाश बाहर है। अच्छा, तीसरे दिन और ज्यादा गहरी कब्र खोदते हैं, अब नहीं निकाल सकते हैं। तीसरे दिन भी देखा कि उसकी लाश जो है वो जमीन ने भी कबूल नहीं किया, बाहर कर दिया। कौम वालों कौम वालों ने कहा कि ये अल्लाह का मामला है, कौम का मसला नहीं है, छोड़ दिया उसको उसी हाल पर। तो इन्ना कफीना कल मुस्तहदीन, अल्लाह ने कुरान में कहा कि हम अपने नबी की शान में गुस्ताखी करने वालों के लिए काफी बड़े मसले हैं। तो असर हाजिर में सीरत तैयबा की मानवीयत है, ये पैगाम है सीरत तैयबा की, कि अल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बड़ी दुख देने वाली बात है। जब आप खाने काबा के अंदर अल्लाह की बात मशगूल थे, आपके जो है गर्दन के ऊपर मुंह की गोजड़ी रात रख दी गई और आपकी लख्त जिगर बेटी फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आती है और हटाती, कैसे कैसे हालात आपके सामने आए। कोई नया मसला नहीं है, मुशरिकीन ने जादूगर दीवाना पागल क्या नहीं कहा, क्या अल्लाह ताला उनके लिए काफी नहीं था। अल्लाह ताला का हर काम हर हुक्म जो है हिकमत पर मबनी है। अल्लाह कब उस काम को अंजाम देगा वो अल्लाह ताला को मालूम है। हमारी जुबानों से जुमला निकल जाता है अल्लाह ताला के यहां देर है अंधेर नहीं, ना अल्लाह के यहां देर है ना अंधेर है, लेकुल शैन अजल है अल्लाह के यहां, हर चीज का अल्लाह ताला के यहां वक्त मुतय्यन है। और वो चीज ला यस्तअखिरुन साअतन वला यस्तक़दिमून, ना एक मिनट पहले आती है ना एक मिनट बाद में आती है, ऐन उसी वक्त के ऊपर वो चीज आएगी जिस वक्त अल्लाह ताला ने उस चीज को मुतय्यन किया है। हम लोगों ने अपनी अपनी जिंदगियों के अंदर बहुत सारे मुशाहदे इसमें खुद अपनी निजी जिंदगियों के अंदर मुशाहदा किया होगा। तो जरूरत आज इस बात की है कि जिस इस्लाम को हमने कबूल किया है और कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का जो हमने इकरार करके इस्लाम में दाखिल हुए हैं, हम सबसे पहले यह सोचें कि इसका तकाजा क्या है, यह आज हमसे किस चीज का तकाजा कर रहा है। अगर इस तकाजे को पूरा करने में लग जाए इंशाल्लाह दुनिया भी हमारी कामयाब और आखिर भी इंशाल्लाह हमारी कामयाब। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि बारे अल्लाह जो भी बातें हमने कुरान सुन्नत की रोशनी में समाप्त फरमाई है उसके मुताबिक हमें अमल करने की तौफीक दे। بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ورفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك رؤوف رحيم حضرات مسائل معاملات بے شمار ہیں لیکن ہر آدمی اپنے اپنے طور پر بحیثیت مسلمان یہ سوچے अपने आप का मुहासबा करें कि हमारे ऊपर क्या जिम्मेदारियां आई हैं, क्या दूसरों के हकूक हमारे पर आए थे। दूसरों के मुहासबे करने की जरूरत ही नहीं हमको। हर आदमी अपने अपने तौर पर अपना मुहासबा कर ले कि मैं क्या हूं। एक मौजू है इंशाल्लाह कभी मौका मिला तो आपके सामने इसको वादा करूंगा कि मुसलमानों अपने आप को पहचानो कि तुम कौन हो। हमने अभी तक अपने आप को नहीं पहचाना कि हम कौन है, इस दुनिया के अंदर किस लिए आए। हमें जानने की जरूरत है, पहचानने की जरूरत है। अगर
ये मुस्लिम यूनिटी जो है खाली ये इस्लाम को समझ ले और ये अपने आप को जो है इसका लायक बना ले कि हम मुसलमान हैं, मुसलमान की क्या जिम्मेदारी है इस दुनिया के अंदर आने के बाद, इंशाल्लाह सारे मसाइल काफू हो जाएंगे, सारे मसाइल। आज कितने मसाइल हैं, एक भाई दूसरे भाई से, एक जमात दूसरी जमात से, एक शख्स दूसरे शख्स से जो है किस तरीके से गुत्थम गुत्था लगा हुआ है। ये हमारी जो ताकत थी, इज्तिमाइयत थी, जो माशरे का जो है एक इंतहाई जो है फौलादी अमल था, आज उस एनर्जी को हमने आपस में जो है लड़ भिड़ करके खत्म कर दिया है। इस कौम की क्या शान थी, बड़ी ऊंची शान वाली कौम थी। अल्लाह ने कहा कुंतुम खैर उम्मतिन, अल्लाह ने सारी कौम से इस कौम को मुमताज किया था, लेकिन ये आज ये कौम मकहूर है, मजलूम है, सताई जा रही है, कहीं इसको सुकून नाम की चीज नहीं मिल रही। बहरहाल जरूरत इस बात की है कि इस्लाम को हम समझें, इस्लाम का मुताला करें, अल्लाह ताला की किताब कुरान मजीद को हम तर्जमे के साथ पढ़ें। इंशाअल्लाह बहुत सारे जो है जखीरे अल्लाह ताला ने उसके अंदर रखे हुए हैं और इंशाअल्लाह आप देखेंगे सहाबे किराम की जिंदगियां जो है काया जो पलटी इसी कुरान मुकद्दस को अपना मुक्तदा रहबर मानने की बुनियाद पर। और आज हम भी अगर इसको अपना मुक्तदा रहबर मान लें तो इंशाअल्लाह आज हम भी एक बाइज्जत कौम बनकर के इस दुनिया के अंदर रहेंगे। और अगर हमने इसको छोड़ दिया जैसे कि आज हालात हैं तो इससे बस से बदतर हालात होने वाले हैं। आज हम दूसरों को देख करके कभी एक आध कतरा आंसू हमारे आंखों से ये बह पड़ता है और ये वक्त ऐसा आएगा कि हम अपनी आंखों के सामने अपने घरों के अंदर ऐसे हालात को देखेंगे, उस वक्त हम क्या करेंगे। वो वक्त आने से पहले हम इस बात का यादा कर लें, इसी इसकी सलाह कर लें कि अल्लाह ताला ऐसे हालात हमारे बीच में तू ना ला, क्योंकि हमारे अंदर ऐसी ताकत नहीं, इस ताकत नहीं इन हालात को बर्दाश्त करने की। ऐ बार इलाहा तू आलिमुल गैब है, आलिमुल शहादा है, अल्लाह ताला मालिकुल कुल है, वहदहु ला शरीक है। ऐ अल्लाह ताला तेरी हुकूमत हर जर्रे और हर चीज के ऊपर है, अल्लाह ताला तू हर चीज का मालिक है। अल्लाह ताला हम तुझसे इस्तदआ करते हैं कि अल्लाह इस उम्मत मुस्लिमा के ऊपर अपना खास फजल करम फरमा। ऐ अल्लाह जहां भी मजलूम है अल्लाह ताला इसकी मजलूमियत की जो दुआ है अल्लाह ताला तेरे अर्श में डायरेक्ट जाती है, अल्लाह ताला तुझसे सुन ले। अल्लाह ताला इसका तू मदावा बन जा, अल्लाह ताला हमारे हालत इजाद रह फरमा, अल्लाह हमें एक और नेक बना दे, इत्तेफाक इत्तेहाद के साथ अल्लाह ताला हमें जिंदगी गुजारने की तौफीक अनायत फरमा। आमीन। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وأستغفره إنه الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.